मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? फाइन। ओके बेटा, ओपन योर बुक फॉर इंग्लिश। आज हम लोग क्या करेंगे? टुडेज टॉपिक साउंड्स ऑफ ए। आज का हमारा क्या टॉपिक है? साउंड्स ऑफ ए। अब देखो बेटा, ये कल हमने क्या किया था? साउंड्स ऑफ ए की स्पेलिंग्स की थी, जो हमने नोटबुक में आपको राइट करवाई थी। अब देखो बेटा, ये कौन कौन से साउंड्स ऑफ ए? B-A-T बैट, C-A-T कैट, F-A-T फैट, H-A-T हैट एंड M-A-T मैट। अब आपको यहाँ पे क्या करवाया गया था? साउंड्स ऑफ ए की स्पेलिंग। आज हम आपको क्या करवाएंगे? कंप्लीट द वर्ड। जो इन स्पेलिंग के बीच में जो हमने ए यूज किया है ना बेटा, वो हमने यहाँ पे राइट नहीं किया है, ये आप लोगों को राइट करना है। ठीक है बेटा? अब देखो यहाँ पे बी किसकी स्पेलिंग है? ये बी डैश टी। तो यहाँ पे हम लोग क्या राइट करेंगे? ए। तो यहाँ पे ये क्या बन जाएगा? B-A-T बैट। नेक्स्ट देखो, ये किसकी स्पेलिंग है? कैट की। अब कैट की स्पेलिंग अनकम्प्लीट है ना, अब हम लोग यहाँ पे क्या राइट करेंगे? ए राइट करेंगे। तो ये स्पेलिंग क्या हो जाएगी? कंप्लीट हो जाएगी। फिर ये क्या किसकी स्पेलिंग बन गई? C-A-T कैट की। ओके बेटा? नेक्स्ट देखो, F-A-T फैट। फैट मीन्स मोटा। नेक्स्ट देखो, H-A-T हैट। हैट मीन्स होती है टोपी। M-A-T मैट। मैट मीन्स होती है चटाई। अब हमने यहाँ पे क्या किया है? ए का यूज किया है, जिससे इन स्पेलिंग को हमने कंप्लीट किया है। ओके बेटा? B-A-T बैट, C-A-T कैट, F-A-T फैट, H-A-T हैट एंड M-A-T मैट। अब बेटा देखो, आप लोगों को क्या करना है? अपनी इंग्लिश की नोटबुक में पहले तो साउंड्स ऑफ ए करना है, नेक्स्ट उसके बाद हमें क्या करना है? कंप्लीट द वर्ड। ये आपको अपनी इंग्लिश की नोटबुक में राइट करना है। ओके स्टूडेंट्स? अब देखो, आज हम लोग क्या करेंगे फिर अपनी बुक में? लेसन नंबर 11। अब ओपन करो बेटा अपनी नोटबुक। ओपन योर बुक। लेसन नंबर 11, फिल इन दी ब्लैंक्स विथ वोवल्स ए। रीड एंड रीड लाउडली। हमें क्या करना है? इसे रीड भी करना है और इसमें राइट भी करना है। अब आप लोग मेरे साथ साथ इसे राइट करो और पीछे पीछे बोलोगे भी। ओके बेटा? नेक्स्ट ये देखो, किसकी पिक बनी हुई है? ये क्या है? रैट। R-A-T रैट। रैट मीन्स क्या होता है? चूहा। चूहा सभी ने देखा है ना बेटा? सभी के घरों में होते हैं चूहे, बड़े बड़े मोटे मोटे होते हैं ना, तो वो क्या होते हैं? रैट। रैट मीन्स चूहा। नेक्स्ट है J-A-M जैम। जैम खाते हो ना सभी? सभी को अच्छी लगती है। ओके बेटा? नेक्स्ट है, ये देखो बैट बॉल की पिक बनी हुई है, तो हम लोग इसे क्या बोलेंगे? B-A-T बैट। बैट मीन्स होता है बल्ला, जिससे हम लोग खेलते हैं। बच्चे खेलते हैं, बड़े भी खेलते हैं। ओके? नेक्स्ट है, ये क्या है? दीवार बनी हुई है, हम लोग दीवार को क्या कहेंगे? वॉल। W-A-L-L वॉल। वॉल मीन्स क्या होती है? दीवार। नेक्स्ट है हैट। H-A-T हैट। हैट मीन्स क्या होती है बेटा? टोपी। ओके? अब नेक्स्ट है L-A-P लैप। लैप मीन्स क्या होती है? गोदी में बैठना। अब देखो, ये बच्चा अपनी मम्मा की गोदी में कैसे बैठा है ना, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? लैप। अब नेक्स्ट है V-A-N वैन। वैन मीन्स होती है गाड़ी, जिसमें आप लोग स्कूल आते हो ना, वैन में बैठ के, वो क्या होती है? वैन। वैन मीन्स गाड़ी। M-A-N मैन। मैन मीन्स होता है आदमी। नेक्स्ट देखो, C-A-P कैप। कैप मीन्स होती है कैप, जो हम लोग आप लोग सभी क्या करते हैं? किसी फंक्शन में या वैसे शौक से कभी लगाते हैं ना, डांस वगैरह करते हैं तो हम लोग कैप लगा के करते हैं ना, वैसे ही ये क्या है? कैप है।
अब नेक्स्ट है BALL बॉल, बॉल मीन्स होती है गेंद। PAN पेन मीन्स क्या होता है, फ्राई पैन, जिसमें हमारी मम्मा हमारे लिए क्या बनाती है, चिल्ली फ्राई बनाती है ना बेटा, वो क्या है, पैन, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पैन। ये क्या दिया हुआ है, मैप, MAP मैप, ये हमारे इंडिया का क्या है, मैप है। हम लोग उसे क्या बोलते हैं, नक्शा, जिसमें हम लोग देखते हैं हमारे इंडिया में कौन कौन सी सिटीज़ है, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट है, सब हमें इसमें से पता लगता है। ओके, नेक्स्ट है HALL होल, होल मीन्स क्या होता है, जो अपने घरों के अंदर खुला होल बना होता है, जिसमें सब लोग बैठते हैं, खाते हैं, पीते हैं, सब इकट्ठे सब लोग बैठते हैं, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, हॉल, HALL हॉल। नेक्स्ट देखो MAT मैट, मैट मीन्स क्या होती है, चटाई। अब देखो बेटा, अब आज हमने क्या किया है, कंप्लीट द वर्ड। अब जिन बच्चों के पास ये बुक है वो बच्चे अपनी बुक में इसे कंप्लीट करेंगे। ओके बेटा, और जिन बच्चों के पास नहीं है वो बच्चे क्या करेंगे, अपनी नोट, इंग्लिश की नोटबुक में ये दोनों वर्ड राइट करेंगे। ओके बेटा, ओके बाय।